अस्सलाम वालेकुम। क्या आपकी खांसी लगभग बहुत पुरानी, ऐसे मान के चलिए 10-20 साल पुरानी है और बहुत दवाई करते करते आप थक गए हैं, परेशान हो गए हैं, तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आज हम आपके घर पे एक ऐसा नुस्खा लेकर आए हैं जो कि आप अपने घर बैठे बना सकते हैं। और वो नुस्खा बहुत पुराना और कारगर नुस्खा है और आप बड़ी ही आसानी से अपने घर पे कर सकते हैं। तो अगर आपने मेरी वीडियो लाइक नहीं की हो, शेयर नहीं की हो, तो आप पहले तो मेरी वीडियो लाइक शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर लें। और पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं तो फिर कोई बात नहीं। अब मैं अपनी वीडियो को शुरू करता हूँ। और इसके अलावा भी अगर कोई अच्छा कोई नुस्खा, कोई मशवरा वगैरह लेना चाहते हैं, तो जैसे कि मेरी वीडियो के बहुत सारे ऐसे व्यूवर हैं जो कि मशवरा करते रहते हैं, नुस्खा अपने घर बैठे भी मंगाते रहते हैं और भी अदरवाइज मामलों में। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपको करना क्या है, 1 गिलास तो आपको पानी लेना है और उसके बाद 10 आपको बादाम लेने हैं, 10 छुहारे लेने हैं और 1 चम्मच हल्दी। हल्दी जो हो वो ओरिजिनल हो, भले ही आप अपने हाथ से कूट के उसे पीस लें तो बेहतर रहेगा। और लगभग 20 ग्राम गुड़ ले लें। ये चारों चीज़ों को आप जो है एक मिक्सर में ग्राइंड कर लें। छुहारों की गुठली निकाल लें, उसको निकाल के फेंक दें और इसे जो है एक ग्राइंडर में एक शरबत टाइप का, एक शेक टाइप का बन जाएगा। उसको निकाल लें मिक्सर में ग्राइंड करके। फिर आप जो है एक मिट्टी का बर्तन ले लें, कोई भी बर्तन ले सकते हैं मिट्टी का। उसमें उस जो शेक बना है, जो शरबत बना है, वो उसको डाल लें और उसको आग में इतना पका लें, इतना पका लें जो कि पकते पकते आधा रह जाए। और जब पकते पकते आधा हो जाए तो उसको उतार लें आग से और एक शीशी में या एक गिलास में, किसी भी बर्तन में उसको रख लें छान के। फिर आपको करना क्या, छाने में ना ऐसे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसको आपको क्या करना है, 1 चम्मच हर 2 घंटे में खींच के चूसना है, पीना है इस तरीके से खींच के, ताकि फेफड़ों में उसका जल्दी असर हो जाए। खींच के पीना है हर 2 घंटे बाद, हर 2 घंटे बाद। इंशाअल्लाह, ज़्यादा बड़ी बात नहीं, आपको 2-3 दिन में ही इसका अच्छा रिस्पॉन्स दिखना शुरू हो जाएगा। ये कुछ दिन कंटिन्यू करें जब तक आपको आराम नहीं हो जाता। और फिर अगर आपको इसमें देखें कि आपको रिस्पॉन्स मिला है बाकी इस नुस्खे में, तो इस नुस्खे को आगे ज़रूर बढ़ाएं, लोगों तक पहुँचाएं। हो सकता है कि आपको उसकी दुआएं मिलें, सवाब मिले आपको। ये अगर आप काम करेंगे, ये भी एक सदक़े जारिया होता है। खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम।